Yes, Anya. 7/3 x raised to 4/3 plus 5 into 4 upon 5 x raised to minus 1/5 minus 5 into -2/5 x raised to -7/5. थोड़ा सिंपलीफाई करते हैं। हाँ, 7/3 x raised to 4/3 plus 4 x raised to -1/5 plus 2 plus 2 upon x raised to 7/5. Yeah. Okay. If you're done with that, please also tell me the answer for the fifth one. Sir, I'm doing it. Anyway, I'll ask someone else. Suraj will tell me. Suraj. Ho ja shuru. D by dx 7x ठीक है, अभी वो पूरा सब मेरे को बता, आंसर बता, वो सब d by dx सब जगह लिखूंगा मैं आगे। सर पूरा आंसर ही बताओ। हाँ तो बता ना, 7x का डेरिवेटिव बता। 7x log 7 7x log 7 plus 7 7x raised to 6 minus 2/3 into 3/2 x raised to half minus 1 upon x plus 0. Very good. Everybody followed this? Yeah, x root x jo hai, wo x raised to 3/2 hai. So the 3/2 will come down and x will get raised to 3/2 minus 1. 3/2 minus 1 is half. So kya milta hai? 7 raised to x log 7 plus 7x raised to 6. Your 3 got cancelled, 2 got cancelled. X raised to half matlab root x. Minus 1 max. Right? And who will tell me the 6th answer? Aditya will tell me the 6th answer. Hana? Very easy. Sir, there's some background noise because someone's fighting in the background. That's why. What? Can I please know? What? There's some background noise. What? There's some background noise. What noise? Some people are fighting. Fighting? My name. Yeah, neighbors. Your neighbors? Yeah. Ah, that's okay. Let them fight. We'll have a good time. You tell me the answer. What's the derivative of cot x? 3. B. Cot x will be. Yes, I second. Get the formula three, list. Second. You can refer to your formula list. It's okay. It's the first day. I don't expect you to know all the formulas by heart. Of course, the easy ones you can definitely know by heart. Yeah. Yeah. I'll show you. Yeah, look at where cot x is. What is the derivative of cot x? Aditya, just refer to the row where you've written cot x. What's written on the right column in front of cot x? Anybody else wants to try? Yes, sir. Boomil, you want to try? Go ahead. Minus 3 cos x square x. Minus 5 raised to x. 5 raised to x. Plus 3 upon x. Very good. Plus 4. 1. 4 into 3 by 4 x raised to minus 1 by 3 by 4. 3 by 4 aega. Minus 3 by 4. Minus 3 by 4.
x raised to 1 by 4. Right. What is minus 3 by 4 minus 7 1? By 4. Minus 7 by 4. Minus 7 by 4. We are minus 3 cos x square x minus 5 e raised to x plus 3 by x. A 4 4 cancel. Minus 3 upon x raised to 7 by 4. Okay. Now, let's sir, come. It's 3 log x minus 4 by x by 3. 3 by 4. What? Sir, question mein minus 4 upon x raised to 3 by 4. Hai. So? Plus nahi hai, wo aapne plus likha. क्या प्लस नहीं In the है question. प्लस हाँ माइनस है यहाँ पे अच्छा ये वाला माइनस है ये वाला माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा ठीक है अब ठीक है यस सर ओके नाउ लेट्स कम टू द सेकंड पार्ट डिफरेंशिएट द फॉलोइंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स यू हैव वाई इक्वल टू एक्स रेज टू 5 टैन एक्स यू विल ट्राई दिस इज यूवी रूल You'll write differentiate with respect to x. तो क्या होता है यहाँ पर फुल आंसर पहला कौन बोलेगा सर सर हाँ शुभ वाव आई डिडंट सेड बट ओके सो x raised to 5 then derivative of tan x upon derivative upon. Of upon That's UV, right? हाँ तो UV rule क्या है देख? Sorry, DX नहीं होता मुझे. हाँ right. तो plus tan x derivative of x raised to 5 upon DX. नहीं नहीं upon कुछ नहीं है. अरे वो d by dx ये वो d by dx जो होता है ना उसी को derivative of बोलते हैं. ये जो तू ये जो है ना अरे एक मिनट क्या हो गया ये जो है ना इसी को हम लोग बोलते हैं डेरिवेटिव ऑफ फिर ये क्या है x raised to 5 विद रिस्पेक्ट टू x ये विद रिस्पेक्ट टू x ही नीचे वाला है ऐसा समझ ये ऐसा पढ़ा जाता है डेरिवेटिव ऑफ x raised to 5 विद रिस्पेक्ट टू x इसको बोलते हैं डेरिवेटिव ऑफ tan x विद रिस्पेक्ट टू x तो क्या आएगा x raised to 5 and into x square x plus tan x and phi x raised to 4 and मतलब multiply हो रहा है ना तो multiply so you can if you want you can take x raised to 4 common just to make it look nice you get x x square x plus 5 tan x okay so, then आई थिंक ये सेकंड वाला मैंने कर दिया है मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया ये सब y इक्वल टू x क्यूब log x मैंने एग्जांपल यही दिया था तो ये क्या होता है x क्यूब इनटू डेरिवेटिव log x प्लस log x इनटू डेरिवेटिव ऑफ x क्यूब व्हिच इज 3x स्क्वायर तो ये हो जाता है x स्क्वायर प्लस 3x स्क्वायर log x तो उसमें x स्क्वायर कॉमन ले लिया तो 1 प्लस 3 log x इन द ब्रैकेट चलो अभी थर्ड सम करेंगे क्या दिया है y इक्वल टू x स्क्वायर प्लस 2 होल स्क्वायर्ड इनटू साइन x तो बिफोर वी स्टार्ट डूइंग यूवी रूल ये जो है ना इसको एक्सपेंड करो तो x रेस टू 4 प्लस 4x स्क्वायर प्लस 4 इज दैट ओके एक्सपेंड कर लिया तो अब ये जो है ना ये u है और ये v है ठीक है तो अब dy by dx क्या होगा मैं लिखता हूँ x raised to 4 plus 4x square plus 4 into d by dx of sin x plus sin x into d by dx of x raised to 4 plus 4x square plus 4 अभी मैं इजी वाला पार्ट करता हूँ तुमको थोड़ा सा डिफिकल्ट पार्ट देता हूँ साइन एक्स का डेरिवेटिव तो कॉस एक्स हुआ प्लस साइन एक्स इनटू
What is the derivative of this x raised to 4 plus 4x square plus 4? Who will tell me? 4x cube plus... Bhumil, shant rehna. Sorry. मैं तेरे को पूछता हूँ, थोड़ा और आगे है ना, difficult, तभी पूछूँ. Who wants to answer other than Bhumil? 4x raised to... नहीं, Sania, चुप बैठ. Who else wants to answer? Raj, Raj, you want to answer? 4x raised to 3. Okay. Plus 8x. And 4 का constant का 0. Very good. So everybody understood how to do derivatives. इसका मतलब वही है. ये अभी आपको समझ में आ गया derivative कैसे. ज़्यादा load नहीं लेने का. जितना rule है उसको follow करो. जहां जहां वो रूल एप्लीकेबल है वहां करो. यूवी रूल के अंदर भी एप्लीकेबल हो सकता है. जैसे कि अभी ये प्लस के अक्रॉस वाला रूल था ना, वो यूवी रूल के अंदर था. जब आप ये पॉइंट पे पहुंचे तभी आप यूवी रूल में नहीं हो. अभी आप वो रूल अप्लाई कर रहे हो कि प्लस साइन हो या माइनस साइन हो तो डेरिवेटिव ऑपरेटर उसके अक्रॉस जाता है. तो हर एक टर्म को इंडिविजुअली आप डेरिवेट करोगे. उसमें भी एक कॉन्स्टेंट इनटू फंक्शन वाला भी रूल था, वो भी अप्लाई करा हमने उसी में. ओके, वी कैन बी एनकाउंटरिंग more than 2 or 3 or 4 rules at a time in one sum itself. Okay, now who will take the easier question now? Who wants to solve this one for me? Y equal to e raised to x into log x. Kaun karega? Aur hai kaun mera equal to? Sorry. Okay. Akshay, go ahead. Tell me. Yes, sir. Go ahead. This is you, this is we. Apply UV rule first. E raised to x. Very good. Into d by dx of x plus x या log x. Log x फिर plus log x d upon dx of which was the term written first. e raised to x. Okay, wait now. Then Aditya, tell me, what is the derivative of log x? One by x. And then e raised to x ka derivative? X ex x minus one. Huh? No. Look at e raised to x. E raised to x is e raised to x only. E raised to x. That doesn't follow that x, that is for x raised to n. So any term raised to n, this is not n, no, this is x. This is not a number, it's a variable. It's a number raised to a variable. That is a variable raised to a number. So that doesn't apply here. E raised to x ka derivative, e raised to x. And then you can take e raised to x common. You had 1 by x plus log x in the back. Okay. Now, Bhumil, aja. Yes, sir. You have x raised to 3 by 2 into e raised to x log x. Three terms. Yes, sir. सर ऐसे कर सकते हैं, फर्स्ट टू को यू ले और सेकंड वन को वी ले. हां सर, पहले तो हम लोग एक काम करते हैं, ये पहले वाले को यू ले लो और ये वाला जो है ना ये वी कर दो. ये देखो ऊपर उसको ही किया. हां, उसका आंसर रेडी है. तो मतलब हां राइट, मतलब अभी 3/2 dy/dx ऑफ e raised to x log x plus e raised to x log x into derivative of x raised to 3/2. तो अभी यहाँ पर बिकॉज ये आंसर रेडीमेड पड़ा है इसलिए मैं लिख रहा हूँ, वरना क्या करना पड़ेगा, इधर एग्जैक्टली ये करना पड़ेगा, मतलब उसको वापस यूवी रूल से करना पड़ेगा.
सर तो इनकेस अगर ऐसा होगा तो फर्स्ट टू टर्म्स को सॉल्व करना है, उसके बाद जो आंसर है उसके साथ सेकंड थर्ड टर्म सॉल्व करना है। मैं इनफैक्ट आपको UVW रूल भी बता देता हूँ, मतलब अगर आपको दो तीन वेरिएबल जैसे ये तीन फंक्शन सर तीनों को साइमल्टेनियसली कर सकते हैं, आप यूवी बाजू में रखो और डब्ल्यू को डेरिवेट करो, फिर आप यूडब्ल्यू बाजू में रखो वी को डेरिवेट करो, फिर आप वी और डब्ल्यू बाजू में रखो यू को डेरिवेट करो, एक टाइम पे एक को डेरिवेट करो बाकी दो को बाजू में रखो, वैसा भी कर सकते, समझ में आया? मतलब इसको और इसको बाजू में रखो log x को डेरिवेटिव करो, फिर इसको और इसको बाजू में रखो e raise to x को डेरिवेट करो, फिर e raise to x और log x को बाजू में करो x raise to 3/2 को डेरिवेट करो, ओके? यस सर, यस ओके। तो अभी ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे मेरे पास आंसर रेडी है, इसलिए मैं e raise to x into 1/x plus log x लिख दिया, और यहाँ पे ये e raise to x log x into 3/2 x raise to half, तो ये वैसे ही हो गया ना, देखो x raise to 3/2 और e raise to x into 1/x, so that is like keeping these two aside and derivating log x, फिर x raise to 3/2 और log x को बाजू में रखो और e raise to x को derivate करो, इसलिए x raise to 3/2 into e raise to x into log x हो गया, फिर e raise to x into log x को बाजू में रखो और x raise to 3/2 को derivate करो, exactly like this, है ना? मैं काम करता हूँ, I will show it to you again. y equal to x raise to 3/2 e raise to x into log x. तो derivate करने के time x raise to 3/2 into e raise to x into derivative of log x plus x raise to 3/2 into log x into derivative of e raise to x plus e raise to x log x into derivative of x raise to 3/2. Every term has to get derivated once while the other two terms are kept aside. तो ये क्या हो जाएगा, x raise to 3/2 into e raise to x into 1/x plus x raise to 3/2 into log x into e raise to x plus e raise to x log x into 3/2 x raise to half. Same answer. बस यहाँ पर क्या किया हमने, हमने यहाँ पे x raise to 3/2 और e raise to x common लिया, इसलिए bracket में log x plus 1/x है ना? सर इसमें e by x common ले सकते हैं ना? हाँ, इसमें throughout e raise to x common ले लो, तो ये हो जाएगा x raise to 3/2 upon x, मतलब ये x raise to half हो जाता है ना? ये भी हो जाता थोड़ा simplify. फिर प्लस x raise to 3/2 log x and plus 3/2 root x into log x. या मतलब इसको भी root x बना देते, x raise to half की जगह इसको root x लिख सकते हैं, इसको भी x root x लिख सकते हैं, इनफैक्ट हम लोग root x भी कॉमन ले सकते हैं, है ना? ये 1 हो जाएगा, प्लस यहाँ पे x log x हो जाता है और ये 3/2 log x हो जाता है, राइट? यस ओके, देन लुक एट द सिक्स्थ क्वेश्चन, यू हैव y इक्वल टू log ऑफ e raise to x cube इनटू log ऑफ x cube. अभी बिफोर यू कैन डेरिवेट ना, इसको थोड़ा सिंपलीफाई करो, पावर नीचे आता है और यहां पर भी पावर नीचे आता है, सो व्हाट इज log e, log e इज 1, मतलब यू हैव 3x क्यूब इनटू log x, इट इज नॉट एज कॉम्प्लिकेटेड एज इट लुक्ड, इट इज ओनली दिस मच, तो ये u है और ये v है, apply UV rule, 3x cube into derivative of log x plus log x into derivative of 3x cube, क्या आएगा?
3x cube into 1 upon x plus log x into 3 बाजू में 9 और ये 3x स्क्वायर 9x स्क्वायर तो एक x यहां कैंसिल हुआ यू आर 3x स्क्वायर प्लस 9x स्क्वायर log x सो यू कैन टेक 3x स्क्वायर कॉमन 1 प्लस 3 log x ओके यस कम योर टू द नेक्स्ट वन देन वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर रूट एक्स प्लस एक्स रेज टू फोर लॉग एक्स नाउ यू नो दिस फर्स्ट वन ना आई नीड नॉट डू दिस बाय यूवी रूल आई कैन कंबाइन दिस राइट टू प्लस हाफ इज हाउ मच बाय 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 वो अभी हम लोग इसको जब डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा ये d by dx of x raised to 5 by 2 plus d by dx of अब कोई मेरे को बताओ 5 by 2 ये 5 by 2 x raised to 5 by 2 minus 1 कितना होगा 3 by 2 फिर x क्यूब एक मिनट क्या सर x raise to 4 into log x वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे ना तो x क्यूब प्लस नहीं नहीं डायरेक्ट आंसर मत बताओ मेरे को ये बराबर है हां ओके सर एनीबॉडी एल्स एक मिनट डू मिल वेट एनीबॉडी एल्स हु वांट्स टू टेल मी हाउ आगे कैसे करेंगे सर यूवी रूल से ही करेंगे हाँ ऑफ कोर्स यूवी रूल अप्लाई करना है डजंट मीन अब हम लोग कोई बड़े सम में हैं और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रहा है मतलब डायरेक्ट कुछ लोग क्या करते हैं मालूम है ऐसा सम आ गया ना अभी सिर्फ अगर मैंने सिर्फ डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स रेस टू फोर इंटू लॉग एक्स ऐसा सम दिया ना तो सब लोग बराबर यूवी रूल से करें लेकिन एक्स रेस टू फोर इंटू लॉग एक्स इज पार्ट ऑफ अनदर सम मतलब वो प्लस या माइनस हो रहा है किसी चीज़ के साथ तो लोग है ना भूल जाते हैं कि अपने को यूवी रूल अप्लाई करना है इसको जैसे डेरिवेट किया ना इसको दोनों को भी ऐसे डेरिवेट कर देते मतलब इसको 4x क्यूब लिख देते हैं और उसको 1 बाई एक्स लिख देते हैं ये कैंसिल कर देते हैं और बोलते सर आंसर 4x स्क्वायर इसका ऐसा नहीं होता है यू हैव टू अप्लाई द यूवी रूल सो दिस बिकम्स x रेज टू 4 इनटू डेरिवेटिव ऑफ log x प्लस log x इनटू डेरिवेटिव ऑफ x रेज टू 4 इज 4x क्यूब ऐसा करना पड़ता है ठीक है सो 5 बाय 2 x रेज टू 3 बाय 2 प्लस You can take x cube common and you'll get 1 plus 4 log x. Okay? Yes. So I just made some people aware of the fact that wherever you come across a expression which you think is some rule of derivative, you have to apply the rule. Just because it is part of a big sum doesn't mean that the rule doesn't apply to it. अगर दो फंक्शन के बीच में प्रोडक्ट हो रहा है और आपको वहाँ डेरिवेट करना है तो आपको यूवी रूल ही अप्लाई करना पड़ेगा फिर आप नहीं बोल सकते कि नहीं नहीं ये तो अभी कैसा ना अलग सम है ना वो इसके अंदर प्लस एक्स रेस टू फोर लॉग एक्स है सिर्फ एक्स रेस टू फोर लॉग एक्स हो तब मैं यूवी रूल अप्लाई करता ऐसा नहीं होता है वंस यू कम टू दैट पॉइंट वेर यू हैव टू नाउ डेरिवेट एक्स रेस टू फोर इंटू लॉग एक्स यू हैव टू अप्लाई यूवी रूल यू देन कैन नॉट से नहीं नहीं चलो फिर चलो सीधा सीधा इसको 4x क्यूब लिख दो इसको 1 बाई x लिख दो ऐसा नहीं होता है Okay, everybody is following. Sir, you can take x cube throughout, no? हाँ यहाँ पे क्या है नहीं x cube throughout कैसे common है ये x raise to 3 by 2 है मतलब ये x root x है तो 1 by 2 हो जाए देखो भाई x root x है तो x cube कैसे common लेगा x raise to 3 by 2 होता क्या है it is x into x raise to half तो x cube कैसा common निकालेगा ये x root x है ना तो 5 by 2 x root x plus x cube into 1 plus 4 log x में कैसे common लेगा x cube को x को common ले सकते हैं तो 5 by 2 root x हो जाएगा plus x square into 1 plus 4 log x उससे क्या वो sum क्या कुछ अच्छा नहीं दिखने लगा ऐसे खराब ही लग रहा है तो वो जैसा था वैसे ठीक है ओके
चलो सेकंड y इक्वल टू e रेस टू x sec x माइनस x रेस टू 5 बाय 3 log x। तब क्या करें, तो दोनों में अलग से u v रूल d by dx of e raise to x sec x, ये माइनस क्या क्रॉस को d by dx गया है ना। ओके तो मैं क्या करता हूँ सुजल, यू डू दिस x raise to 5 by 3 into log x, उसका डेरिवेटिव u v रूल से, एंड राज यू डू e raise to x into sec x का डेरिवेटिव, एंड यू टेल मी द आंसर्स, वो उनको मैं इधर स्क्वायर ब्रैकेट में डाल दूंगा। सर आई से हाँ, x raise to 5 by 3 upon x plus 5 by 3 x raise to 2 by 3 log x. Okay. And Raj? E raise to x 1. गायब किधर हो जाता है sec x क्या? अरे सर सॉल्व कर दो sec x 10 sec x 10 x हाँ into 10 10 x plus 1 plus 1 प्लस वन ऐसा आ गया यार वन मिनट कहाँ बैठा तू टेरेस पे बैठा आवाज नहीं आ रही गायब हो गया वो सूरज यू वांट टू फिनिश दिस माइनस यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं ये कुछ नहीं होता है x raise to 5 by 3 upon x हो जाएगा 5 by 3 minus 1 मतलब x raise to 2 by 3 और बस बाकी कुछ नहीं होता। यहाँ पे हम लोग x raise to 2 by 3 common निकालते हैं। प्लीज बेयर इन माइंड ये माइनस साइन अगर अंदर आ गए तो ये दोनों टर्म्स माइनस हो जाएंगे। तो आप यूवी रूल कर रहे हो ना तो ब्रैकेट देना भूलना नहीं, नहीं तो क्या हो जाएगा आप पहले टर्म को माइनस साइन दे दोगे और दूसरे वाले टर्म को प्लस दे दोगे क्योंकि आपको लगा वो यूवी रूल का प्लस है। ये ध्यान में रखना बाहर माइनस है मतलब ये अंदर के दोनों टर्म्स को माइनस साइन। तो अगर आप विदाउट ब्रैकेट लिख रहे हो तो ये दोनों टर्म्स माइनस के साथ होने चाहिए राइट। Okay. Yes. Okay. So for homework, you have to do the third, fourth, fifth, and sixth question. ये वाला हम लोग next time करेंगे. इतना कर लो. और थोड़ा मैं questions पे नहीं पहले ये exercise खत्म हो जाना तो then I will send you a worksheet. We'll finish the exercise next lecture.
and then I will send you the worksheet. They can solve the worksheet also. Okay. And please revise the formulas. Once you are revised with these formulas na, and these rules, then there is no stopping you. Then you can just, you know, just do it. Ek ke baad ek, practice karte jaoge, ekdam set ho jaoge. But for that, you should know your formulas. Okay? Yes, sir. Chalo, so I'll see you next class. Bye.